नाजरीन, ले कैरे कॉलेज ऑफ मेडिसिन ऑफ अमेरिका के एक एसोसिएट प्रोफेसर मार्क A.W. एंड्रयूज, जो कि फिजियोलॉजी के एसोसिएट प्रोफेसर हैं और इंडिपेंडेंट स्टडी प्रोग्राम के एसोसिएट डायरेक्टर हैं, जिन्होंने 2001 में इंसानी पेट से आने वाली आवाजें और भूख के दरमियान तल्लुक के मामले में एक तफसीली कॉलम शाया किया। प्रोफेसर एंड्रयूज लिखते हैं, जब हम भूखे हों या खाना खाए लंबा वक्त गुजर चुका हो तो पेट में गुड़गुड़ की आवाजें या गूं गूं की आवाजें सुनाई देती हैं। यूनानी जुबान में पेट की वजह से पैदा होने वाली ऐसी आवाजों को बोरबागीमी कहा जाता है, या आम तौर पर गूं गूं की आवाजें कहते हैं। बोरबागीमी एक यूनानी लफ्ज है जिसके मैनी दहाड़ है। वैसे ये सच है कि जब आपका पेट खाली हो या उसमें खाना ना हो तो जो वो आवाजें पैदा करता है वो किसी दहाड़ से कम नहीं होती, और अक्सर लोग इसे पेट की तरफ से खाने की फरियाद समझते हैं, जबकि हकीकत कुछ और है। दरअसल ये आवाज भूख की वजह से नहीं बल्कि मैदे की सफाई के अमल के दौरान पैदा होती है। छोटी आंत में खाने के हजम होने के 1 घंटे बाद मैदे से छोटी आंत की तरफ एक ताकतवर लहर सफर करती है, जिसका मकसद बचे खुचे खाने को मैदे से छोटी आंत में मुंतकिल करना होता है, ताकि मैदा मुकम्मल तौर पर खाली हो जाए और अगले खाने के लिए तैयार हो जाए। ये मैदे की सफाई का कुदरती तरीका है, लेकिन वक्फे वक्फे से कुछ खाते रहने वाले लोगों के जिस्म में ये अमल नहीं हो पाता। यही वजह है कि माहिरीने खुराक ये मशवरा देते हैं कि एक खाने के बाद तकरीबन 5 घंटे के लिए कुछ नहीं खाना चाहिए, ताकि इस दौरान तमाम खुराक मैदे से छोटी आंत में मुंतकिल हो जाए। तो अगली बार जब आपके पेट में गूं-गूं या गुड़गुड़ की आवाजें हो तो याद रखें कि मैदे की सफाई का अमल जारी है, और इसे भूख का इशारा समझकर कुछ खाने की गलती मत कीजिएगा।